الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبوين عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. حضور صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا: وہ آدمی ذلیل و خوار ہو، وہ آدمی برباد ہو، وہ آدمی رسوا ہو. پوچھا گیا: کون؟ فرمایا کہ جو اپنے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پائے، دونوں کو یا ایک کو، اور ان کی خدمت کے ذریعے جنت میں جانے کا سامان نہ مہیا کر سکے. مطلب میں دو باتیں معلوم ہوئیں. ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ والدین کی خدمت جنت میں جانے کا ذریعہ ہے، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اگر ان کی خدمت نہیں کرے گا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بد دعا دی ہے. اور ایک حدیث میں تو اس بد دعا کو بہت ہی خطرناک بنا دیا گیا ہے. وہ حدیث یہ ہے، واقعہ یہ ہے جو مشہور ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، تینوں ممبر پر آمین فرمایا. تو صحابہ نے دریافت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جبریل امین آئے تھے اور انہوں نے ہر ممبر پر قدم رکھتے وقت ایک بد دعا دی تھی، میں نے آمین کہا اس پر. تینوں یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ آئے اور بخشش نہ ہو، وہ آدمی ہلاک ہو، اور ایک بد دعا یہ تھی کہ والدین نصیب ہوں دونوں یا ایک، اور جنت میں نہ جا سکے. اور ایک یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی آئے، تذکرہ آئے، نام یا تذکرہ، اور وہ درود نہ بھیجے. مجلس میں اگر ایک بار آیا تو آپ ایک بار بھیج دیجیے، پھر بار بار بھیجنا واجب نہیں ہے، لیکن ایک بار ہو گیا نا تو اس پر عمل ہو گیا. کہ ذکر کیا گیا تو ذکر اگر 100 مرتبہ کیا گیا تو اس مجلس میں آپ نے درود بھیج دیا تو اس بد دعا سے نکل گیا. مجلس میں ایک بار اگر درود بھیج دیا جس میں 100 مرتبہ ذکر آیا تو بد دعا سے نکل گیا. ہر مرتبہ اگر بھیج دیتے ہیں تو یہ بہتر ہے، اولا ہے، افضل ہے. تو بہرحال والدین کے تعلق سے بات چل رہی ہے آج. جنت میں جانے کا بڑا ذریعہ ہے، یہ بات تو اور حدیثوں میں بھی آئی ہے. ایک حدیث میں فرمایا کہ الوالد اوسط ابواب الجنہ فان شئت فاحفظ ذلك الباب او اضعه. والد یہ جنت کے دروازوں میں سے بیچ کا دروازہ ہے، مین گیٹ. تو اگر تم چاہو تو اس دروازے کو باقی رکھو، اور اگر چاہو تو ضائع کر دو. تو کس انداز سے آپ نے اس میں والدین، والد کہا، والد میں والد ہی ترجمہ کر دیتے ہیں، لیکن عربی میں گنجائش ہے کہ دونوں آ جاتے ہیں. والد کے لفظ میں ماں باپ دونوں آ جاتے ہیں. تو ماں باپ جنت کا مین دروازہ ہے، مطلب یہ بات ارشاد فرمائی جائے. تو چاہو تو اس کو باقی رکھو، مطلب ان کی خدمت کرو،
उनको राजी रखो, और चाहे तो ज़ाया कर दो उनको नाराज़ करके, उनको अजियत पहुंचा के, उनका दिल दुखा के। और एक हदीस में है कि एक सहाबी तशरीफ लाए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और अर्ज़ किया कि मैं जिहाद करना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहयुन वालिदा का, क्या तुम्हारे वालदैन जिंदा हैं? तो फरमाया कि हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़कीहिमा फजाहिद, तो जाओ उन्हीं की खिदमत करके जिहाद का सवाब हासिल करो, वही तुम्हारे लिए जिहाद है कि वालदैन की खिदमत करो। किस कदर बात है, हम में से बहुत सारे लोग दीनी कामों में मशगूल रहते हैं लेकिन वालदैन की खिदमत से वो गाफिल हो जाते हैं। तो फरमाया कि ये मुकद्दम है, ये मुकद्दम है। इस सिलसिले में तो एक वाकया बड़ा इब्रतनाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाया है कि एक शख्स आबिद था पुराने ज़माने में, जुरैज नामी, बड़ा इबादत गुजार था, कौम बनी इसराइल में किसी ज़माने में गुजरा है जुरैज। तो वो अपनी खानकाह में जो उसने सौमा बना रखा था, उस वक्त सौमा कहते थे, उसमें वो इबादत करता था। उसकी माँ उससे मुलाकात करने के लिए आई उसकी इबादतगाह में, वो नमाज पढ़ रहा था अपनी। तो उसकी माँ आई, जुरैज, हुजूर ने ऐसे ही हाथ करके बताया, रिवायतों में आता है। तो वो कहने लगा कि इधर मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, उधर अम्मी आ गई, नमाज ही पढ़ता रहता था बेचारा, अल्लाह का नेक बंदा था, बहुत ही अबित था। तो तरद्दुद किया उसने, क्या करूँ अब, कहा चलो अम्मी से बाद में मिल लेंगे। उसने नमाज जारी रखी, बोला नहीं, वो चली गई बेचारी। फिर एक दो बार फिर ऐसे ही वाकया पेश आया, तो एक दो बार यही वाकया पेश आया, वो नमाज ही में मशगूल रहता था हर वक्त। वो दो तीन मरतबा चली गई तो फिर उसने एक बार बद्दुआ दे दी, ये जो है बड़ा इबादत गुजार बनता है, नमाज ही नमाज पढ़ता है, मैं आ रही हूँ, मुझसे मुलाकात ही नहीं कर रहा है। उसने जबान से बद्दुआ निकल गई, मेरा मुंह नहीं देख रहा है, मुझसे मुलाकात नहीं कर रहा है, अल्लाह इसको जानिया का मुंह दिखाए। वो तो अल्लाह ताला ने फजल फरमाया कि वालदा की जबान से यही निकला, जानिया का मुंह दिखाए। तो अगर ये निकल जाता कि जिना में मुब्तला कर दे तो वही पूरा हो जाता, लेकिन उसने कहा मतलब माँ का मुंह नहीं देख रहा है, जानिया का मुंह देखे, जानी औरत का, तवाइफ का मुंह देखे, तो हो गई बद्दुआ कबूल। कैसे हुई बद्दुआ? फिर इसकी इस बद्दुआ की तकमील ये हुई कि एक औरत से जीना हो गया, तवाइफ थी तवाइफ, और वो उसके सौमे में एक चरवाहा आता था, चरवाहा, तो चरवाहा भी वहीं कहीं पनाह लेता था एक कोने में, सो जाता होगा कभी कभार, अब वो नेक लोग तो इजाज़त दे ही देते हैं। तो उसी चरवाहा ने जिना किया था उस तवाइफ से या उस जानी औरत से, तो उसके हमल करार पा गया, उसके बच्चा पैदा हो गया, औरत थी वो, तवाइफ नहीं थी। तो उन लोगों ने कहा कि बच्चा कहाँ से पैदा हो गया तुम्हारे, शोर नहीं था। तो फिर वो ज्यादा जोर डाला तो उसने कह दिया कि इस सौमे में एक आदमी रहता है ना, उसी ने उसी से जीना किया। अब वो तो एक वहीं रहता था वो राई चरवाहा भी, तो उसने नाम वाम नहीं बताया, कहा इसमें एक रहता है शख्स इस सौमे में। तो लोगों ने जब ये सुना तो वो उसका तो मालिक वही था इबादत गुजार जो आदमी था जुरे, तो बड़े वो जलाल में गुस्से में आ गए कि बड़ा आबिद बनता है, जीना कर बैठा और नमाज वमाज पढ़ रहा होगा, अब मारा पीटा और नीचे उतार दिया
और उसका सौ माह तोड़ फोड़ दिया। वो कहने लगे, क्या कर रहे हो यार तुम लोग, क्यों ऐसा कर रहे हो मेरे साथ? कहा बताते हैं, बहुत आबिद बनता है, बहुत भोला बन रहा है, चल हमारे साथ आ, तेरा करतूत देख। तो जानिया के पास ले गए, देख ये कह रही है कि तूने जीना किया है, तो मुंह देखना पड़ा। ये बद्दुआ पूरी हो गई, जानिया का मुंह देख लिया। लेकिन वो अल्लाह का बंदा भी था, बुजुर्ग हस्ती थी वो तो आखिर, लेकिन माँ की बद्दुआ लग जाती बुजुर्ग हस्ती को भी, कहने का मतलब ये था। तो उसने कहा यार ये क्या मसला हुआ? उसने वो बच्चा पैदा हुआ था उसको उसके हाथ लगा के कहा, बेटा बता तेरा बाप कौन है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बचपन में दो तीन लोगों ने बात की है, ईसा अलैहि सलाम ने, एक जुरेज के शख्स ने। तो वो जो है वो अल्लाह ने गोयाई दे दी, तो कहा कि मेरा अब्बा वो चरवाहा है। तो लोग समझ गए, अरे वो चरवाहा मतलब था उस औरत का, ये नहीं था। तो फिर बहुत हाथा जोड़ी की कि करामत जाहिर हुई ना उसकी कि बच्चा बोला। तो बहुत हाथ जोड़े लोगों ने कि हमसे गलती हो गई, आपकी बेइज्जती कर दी, इंसल्ट कर दी, चलिए आपका सौमा बहुत अच्छा बना देते हैं और ये सोना चांदी भी लगा देते हैं उसमें। तो कहा नहीं नहीं रहने दो, जैसा है वैसा ही कर दो, जो तोड़ा फोड़ा उसी की मरम्मत कर दो, कोई बात नहीं। वो तो होना ही था, मेरी माँ की बदुआ लग गई थी ना, इसलिए ये हुआ है। तो बहरहाल ये बदुआ लग जाती है माँ बाप की, इस सिलसिले में हमें कोताही नहीं करना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यज़ी वलदुन वालिदन इल्ला अन यजिदहु ममलूकन फयश्तरीहु फयुतिकहु। कि कोई बच्चा अपने माँ बाप की जजा और उनका बदला नहीं चुका सकता इल्ला है कि उनको गुलाम पाए और खरीद कर आज़ाद कर दे। बदला अदा हो ही नहीं सकता, मतलब गुलाम कहाँ बनेंगे वो कि खरीद कर आज़ाद कर दे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने का मतलब ये है कि बदला चुका ही नहीं सकते माँ बाप का। सिलसिले में एक वाकया भी आता है एक सहाबी का, कि अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो तवाफ कर रहे थे, वहीं मताफ में थे काबतुल्ला की चारों तरफ। एक यमनी बदू वो भी आया होगा उमरा वगैरह करने, तो अपनी माँ को तवाफ करा रहा था वो पीठ पर सवार करके, होगा सड़ा और मजे से अशार पढ़ता जाता था, न बाई रुहल मुजल्लल इन उजरत काबुहा लम अजहर, कि मैं इसकी सवारी हूँ, इसका ऊँट हूँ, मेरी माँ का ऊँटनिया परेशान हो जाएंगी और गिरा देंगी अपने सवार को, लेकिन मैं अपनी माँ को बहुत ही आसानी के साथ सवारी देता रहूँगा। तो ये अशार पढ़ पढ़ के बड़े मज़े लेके अपनी अम्मा की खिदमत करता था वो। उसी दौरान उसको कुछ एहसास हुआ तो अब्दुल्ला बिन उमर से पूछा कि मैं ऐसा करता हूँ अपनी माँ का, ये करता हूँ ये करता हूँ, तवाफ भी करा रहा हूँ देखो, अजाज़ाई तो हा, क्या मैंने बदला चुका दिया कि नहीं, हक अदा हो गया कि नहीं हो गया? ला वला ज़फ़रतन वाहिदा, क्या नहीं एक आह का भी बदला नहीं हुआ, एक कराह का भी बदला नहीं। दर्द ज़ेह के वक्त पैदा, तुम्हें पैदा करते वक्त जो माँ चिल्लाई थी ना दर्द में मुब्तला होकर, तो एक आह का भी बदला नहीं चुका सके हो अभी तुम उस एक आह का, फिर और जो तुम्हारी खिदमत की वो तो अलग है। मतलब ये बहुत ही प्यारा अंदाज है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला का, कि अदा कर ही नहीं सकते उनका। तो आजकल माँ बाप के साथ बदसुलूकी की जाती है, और आजकल ऐसे ही उनको खासतौर से शादीशुदा लोग उनको यानी लावारिस छोड़ देते हैं। तो होम जो ये ओल्ड होम का है, ओल्ड होम ये मग़रिब की देन है, यूरोप की देन है ओल्ड होम, ये बूढ़ों का अलग घर बना देते हैं, अलग ही
उनकी इमारत बिल्डिंग बना देते हैं, वहां जाके सबको भर्ती कर देते हैं, फिर वो साल में एक आध मरतबा चले जाते हैं ना, तो बस वही काफी समझते हैं। ये ओल्ड होम ये यूरोप की देन है, अब हमारे हिंदुस्तान में भी आ गई है ये चीज अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मुसलमानों में इसका रवाज कम है, लेकिन बदसुलूकी का तो बहुत रवाज है, लिहाजा वालदेन की खिदमत को मुकद्दम रखना चाहिए और माँ का दर्जा ज़्यादा बताया है, मतलब खिदमत में और इज्जत में और अजमत में वालिद, उलमा ने फरमाया कि वालिद को मुकद्दम करो लेकिन खिदमत में माँ को मुकद्दम करो। एक सहाबी आए और पूछा, मन हक़ुल नास बिहुस्न सहाबती, कि मेरी हुस्न खिदमत का कौन मुस्तहिक है? फरमाया तेरी माँ। फिर फरमाया कौन? कि तेरी माँ। कि फिर कौन? कि तेरी माँ। मतलब बार बार इसने फरमाया कि बड़ा हक है, फिर चौथी मरतबा फरमाया तुम्हारे वालिद। तो वालदेन वालिदा को नज़रअंदाज ज़्यादा किया जाता है क्योंकि उनके अंदर नरमी होती है, उसका नाजायज़ फ़ायदा उठा के उनको डांट देती है औलाद, तो इसलिए उनका हक मुकद्दम है, लेकिन तज़ीम में बाप मुकद्दम है। कुरान शरीफ में भी बाकायदा बड़ी लंबी तशरी आई है इस सिलसिले में, उस आयत का तर्जुमा सुन लीजिए और फिर उसी पर इख्तिताम करते हैं कि वालदेन के हक के बारे में जो आयत आई है उसमें फरमाया अल्लाह ताला ने, वक़्ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, कि तुम्हारे रब का फैसला है कि तुम सिर्फ उसकी इबादत करो, और बिलवालिदैन इहसाना, और वालदेन के साथ हसन सुलूक करो, इम्मा यब्लुगन इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, अगर वो तुम्हारे नज़दीक बुढ़ापे को पहुंच जाएं दोनों या एक, फला तकुल लहुमा उफ, तो उनसे उफ भी ना कहो। उफ मतलब उफ, ओ ऐसे अक्सर कह देती, ज़्यादा कुछ नहीं कहता है, जो नेक नेक औलाद होती है ना वो ज़्यादा कुछ नहीं कहती है, लेकिन घबरा के कह देते, अरे यार ओह कितनी मरतबा कह दिया इन्होंने ये बात, इनको बद कह दिया मैं कर दूंगा, 10 मरतबा तो कह दिया, तो वो ओह कर देने उसी से मना किया, ये भी ना कहो। वला तकुल लहुमा उफ्फ, वला तनहरहुमा, और उनको झिड़को नहीं। ये जो आया झिड़को नहीं, ये खास बात है, बुढ़ापे में उनका दिमाग थोड़ा ठिकाने नहीं रहता है ना, तो कोई बात ऐसी कर देते हैं, तो उसमें झिड़क देते हैं, तो झिड़को नहीं यानी डांटो नहीं। अल्लाह तो कुल लहुमा कौलन करीमा, नरम बात कहो उनसे, वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहा ज़ुल्ल मिनर रहमा, रहमत से अपने बाजू उनके लिए झुका दो, वक़ुल रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और कहो दुआ में, ए अल्लाह उन पर रहम फरमा जैसा कि उन्होंने बचपने में मुझे पाला। रब्बुकुम अअलमु बिमा फ़ी नुफूसिकुम, अल्लाह जानता है जो तुम्हारे दिल में है, नेकी और वालदेन की मोहब्बत, इन तकूनु सालिहीन, अगर तुम नेक रहोगे, फ़इन्नहु काना लिलअव्वाबीन गफूरा, तो अल्लाह ताला तौबा करने वालों को बख्शने वाला है, यानी अगर कभी थोड़ा बहुत हो गया तो नेकी करने से फिर अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, वालदेन के साथ नेकी करते रहो, कभी कुछ थोड़ी बहुत बात हो जाए अल्लाह बख्श देगा इंशाअल्लाह। तो लिहाजा हम लोग नौजवान हैं, हमें ख़ास तौर से समझना चाहिए, वालदेन के हक को अदा करना चाहिए, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। हुज़ूर ने फरमाया, रिज़ा रब्ब फी रिज़ल वालिद व सख़तुर रब्ब फी सख़तिल वालिद, कि अल्लाह की रज़ा वालदेन की रज़ा में, वालिद वालिद से मुराद दोनों आ गए, वालदेन अल्लाह की रज़ा, वालदेन की रज़ा में। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व अला आलिही व असहाबी।